बस ही करती है भाई कब लगा थे कथा भाई
साइड पे काम नहीं है। टेप दी मोटा वो माइकल को बोलना कि म्यूजिक बजाने वो खुद आए, किसी और को ना कोई भेजे, से भी ठीक है? हाँ हाँ, ठीक है, ठीक है। माइकल आने वाला है, म्यूजिक बजाने। माइकल को बोलना कि म्यूजिक बजाने वो खुद आए, किसी अच्छा, और को मामू। ना भेजे, ठीक है? हाँ, ठीक है, ठीक है। माइकल आने वाला है, म्यूजिक बजाने। दादाजी के सस्पेंस के बारे में पता चल गया, गाना बजाना होगा, डांस होगा। हेलो गाइस। हेलो। हेलो गाइस। हेलो गाइस। आप क्या कर रहे हो? कपड़ों की तैयारी करनी पड़ेगी। हाँ, वो तो ठीक है। हेलो गाइस। हेलो गाइस। हेलो हेलो गाइस। डांस, म्यूजिक, ऑर्केस्ट्रा, कोई शो, ये सब पार्टी। तुम पेन की कौन सी सेट चल रहा है? पेन हो कोई सिर्फ पहन लिया कैसे सबका हो रहा है इधर थोड़ी कच्चे जा रहा है। हाँ और वहाँ से वाइट शर्ट पहनोगे ना, प्रेस कर दूंगा। ब्लैक पैंट। अरे वाह, हंस डांस कर रहे हो? क्या बात है? लेकिन हंस, सेलिब्रेशन तो आपको 9 बजे है। पर प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी ना कुमार। हाँ, वो तो है। लेकिन हंस, इस सेलिब्रेशन का सरप्राइज होगा क्या? ओहो यार, तुम 3 घंटे से मुझे एक ही सवाल पूछ रहे हो। मुझे नहीं पता कि चंपक चचा का सस्पेंस सेलिब्रेशन क्या है। इतना मैं बार-बार तुमको इसलिए पूछ रहा हूँ कि ड्रेस सिलेक्ट करना इजी हो जाता। हेलो ये साहब बबीता जी। अरे आओ कपड़ा। सॉरी आप लोगों की नोक जोक सुन के मैं बिना नोक किए ही घर के अंदर आ गया। ये सवाल का जवाब मेरे पास है। अच्छा, लेकिन वो जवाब मैं एक शर्त पर ही दूंगा। क्या? बड़ी बढ़िया साउथ इंडियन कॉफी अगर आप लोग पिलाएंगे तो बताऊंगा। हो रहा है तुम्हारा मोबाइल चार्ज? भाई चंपक हाँ, चाचा चार्ज का करके रख सस्पेंस दीजिए। प्रोग्राम ये है कहाँ कि आज हाँ। रात को एक डांस पार्टी होने वाली है। कोई माइकल आने वाला है संगीत का रंग जमाने। डांस पार्टी? हाँ, वाह, मजा आएगा। क्या बात है। मजा नहीं आएगा, जरूर मजा नहीं आएगा, बिल्कुल मजा नहीं आएगा। इसमें तो नहीं होगा। बात नहीं करो वाली। चंपक चाचा जी के सेलिब्रेशन का सोचा अरे लड़की कैसे आएगी? तो बिल्कुल मजा नहीं आएगा। चंपक चाचा जी ने जिम्मेदारी ली है ना, आप क्यों चिंता कर रहे हो? तुम ये मैं बता दी इसलिए कर दो अभी शर्ट के बाद। Bluetooth mode. देखिए आज सोसाइटी में क्या फंक्शन है वो मुझे नहीं पता। नहीं जरा भी नहीं पता। अरे बिल्कुल नहीं पता। Bluetooth mode. ये एक मिनट, सेक्रेटरी हो तो क्या हुआ? मैं सोसाइटी का सेक्रेटरी हूँ, चंपक चाचा जी का नहीं हूँ। बिल्कुल है मन पे। ये बुखारी। तुम मिस्त्री को मोबाइल दे मेरा सीटा वालों को फोन करो और पूछो। दीदी? हाँ, मेरा मोबाइल सोसाइटी वाले तो बार-बार मुझे फोन करके पूछ रहे हैं कि फंक्शन क्या है, फंक्शन क्या है। ये मेरा दिमाग फंक्शन करना बंद हो गया है। कैसे हो? ऑप्शन क्या है? Here. Not to know any hear this, but if you want to start a business at 19, things are going to get messy. The biggest thing that's worked for me building Meloria is getting everything in one Bluetooth place. mode. Like Here. all the ideas and inspirations, the designs, the plans. It's so much easier to collaborate with the team and build from there. Bluetooth. Being super flexible is the superpower.
whenever you